हम अक्सर ट्रेन के तेज बजने वाले हॉर्न से परेशान रहते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये हॉर्न एक कहानी भी कहते हैं। आइए आपको बताते हैं कि ट्रेन के हॉर्न का क्या क्या मतलब होता है। एक शॉर्ट हॉर्न, इसका मतलब कि ट्रेन यार्ड में आ गई है और उसके सफाई का समय भी। दो शॉर्ट हॉर्न, अगर ट्रेन चलने से पहले दो छोटी सीटियां देती है, इसका मतलब ट्रेन चलने को तैयार है। तीन छोटे हॉर्न, ये इमरजेंसी में बजाया जाता है। इसका मतलब है लोको पायलट का कंट्रोल ट्रेन के इंजन से टूट चुका है और पीछे बैठे गार्ड को निर्देश जाता है कि वो वैक्यूम ब्रेक लगाकर ट्रेन रोके। चार छोटे हॉर्न, इसका मतलब ट्रेन में तकनीकी खराबी है और इसके आगे जाना संभव नहीं होगा। दो छोटे और एक लंबा हॉर्न, इसका हॉर्न दो तरह की कंडीशन में लगाया जाता है, या तो किसी ने चेन पुलिंग की हो या फिर गार्ड ने वैक्यूम ब्रेक लगाया हो। लंबा बजने वाला हॉर्न, अगर ट्रेन लगातार भागते हुए लंबा हॉर्न देती है तो इसका मतलब होता है कि ट्रेन उस स्टेशन पर नहीं रुकेगी। दो बार रुककर बजने वाला हॉर्न, रेलवे क्रॉसिंग के पास ये हॉर्न बजाया जाता है ताकि कोई रेलवे लाइन क्रॉस न कर सके। दो लंबा और एक छोटा हॉर्न, जब ट्रेन अपना ट्रैक चेंज करती है तब ये हॉर्न बजाया जाता है। 6 बार छोटे हॉर्न, ये एक इमरजेंसी हॉर्न है, ये किसी बड़े खतरे के दौरान बजाया जाता है।